गांव के ऊपर कई दिनों से आसमान फटा हुआ था और दिन रात मूसलाधार बारिश हो रही थी। काले बादल, तेज हवाएं और बार बार गिरती बिजली ने पूरे गांव को डर के साए में डाल दिया था। इसी बीच अचानक एक आदमी भीगता हुआ गांव की चौपाल पर पहुंचा। उसकी सांसें तेज थी और आंखों में खौफ साफ दिख रहा था। वो चिल्लाते हुए कहने लगा कि जिस तालाब से हम पीढ़ियों से पानी पीते आए हैं, उसी तालाब में पंचमुखी नाग आ गया है। साथ ही वो बुरी तरह घायल है, जिससे कि उसके जहर से अब तालाब का पूरा पानी जहरीला हो चुका है। ये सुनते ही पूरे गाँव में हड़कंप मच गया। औरतें बच्चों को पकड़कर घरों की ओर भागने लगी और बुजुर्ग भगवान का नाम लेने लगे। वहीं गाँव के किनारे खड़े एक पुराने बरगद के पेड़ के भीतर, जहाँ सदियों से कोई नहीं गया था, वहीं एक नागदेव दक्षक वास करते थे। लोगों की चीख पुकार और भय की आवाजें उनके कानों तक पहुंच चुकी थी। कुछ ही पलों में तेज हवा चलने लगी, बादल और गहरे हो गए और बरगद के नीचे जमीन हिलने लगी। तभी वहां से एक विशाल नाग प्रकट हुआ और उसका आकार इतना बड़ा था कि उसे देखकर लोगों की रूह कांप उठी। डर के मारे सब पीछे हट गए। लेकिन तभी वो विशाल नाग तेज रोशनी में बदल गया और एक इंसानी रूप धारण कर लिया। उसके बाद उसने भारी और गंभीर आवाज में कहा कि डरो मत, मैं नागदेव दक्षक हूँ और मैं तुम्हारी परेशानी का समाधान मैं कर सकता हूँ। मैं उस पंचमुखी नाग को तालाब से बाहर निकाल सकता हूँ, लेकिन मेरी एक शर्त है। जैसे ही गाँव वालों ने उसकी शर्त सुनी तो सब एक दूसरे का मुंह देखने लगे। डर और अविश्वास के कारण उन्होंने एक आवाज में उस शर्त को मानने से इनकार कर दिया। उसी पल तालाब के पानी में जोरदार हलचल हुई और अचानक गहरे पानी से वही पंचमुखी नाग बाहर आया, जिसके पांचों फन हवा में लहरा रहे थे और आंखों से नीली सी रोशनी निकल रही थी। तभी उसने अपनी सारी शक्तियां इकट्ठा की और एक तेज ऊर्जा तरंग गांव की ओर फेंक दी। वो शक्ति सीधे एक पुराने घर में जा घुसी, उसी घर में जहां शिवा नाम का एक लड़का पिछले 2 सालों से कोमा में पड़ा था। तभी अचानक शिवा का शरीर कांप उठा और उसकी आंखें खुल गई। उसी समय बाहर खड़े लोग देख रहे थे कि एक परछाई तेजी से उनकी ओर बढ़ रही है। तभी जैसे ही नागदेव दक्षक लोगों को नुकसान पहुंचाने के लिए आगे बढ़े, शिवा आकर उनके सामने खड़ा हो गया, जिसकी आंखों में अब इंसान नहीं बल्कि किसी और ही शक्ति की चमक थी।